वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। MS 180 चैनसो मशीन आ चुका है हमारे पास रिपेयरिंग में। ये देखिए मॉडल नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है MS 180 चैनसो। कस्टमर ने बताया इस मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम है, मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम डिटेल में चेक करेंगे। स्टील चैनसो मशीन के साथ में जो टूटी ऑयल आता है वो आपको 1 लीटर पेट्रोल में 20 ml डालना है। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लोकल वाला जो टूटी ऑयल है वो आपको 40 ml डालना है 1 लीटर पेट्रोल में। दोस्तों 2 स्ट्रोक इंजन में पेट्रोल में टूटी डालना बहुत ही जरूरी है। अगर आप टूटी ऑयल नहीं डालेंगे तो सिलेंडर, पिस्टन, रिंग सभी डैमेज हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आप टूटी ऑयल का खास ध्यान रखें। 1 लीटर पेट्रोल में 40 ml टूटी ऑयल डालना है लोकल वाला। स्टील का जो टूटी ऑयल है वो आपको 20 ml डालना है 1 लीटर पेट्रोल में। ये देखिए चौक लीवर ऊपर की तरफ है, ऊपर की तरफ चौक लीवर रहेगा तो मशीन ऑफ हो जाएगा। देखिए स्टॉप लिखा हुआ है। चौक लीवर को नीचे की तरफ करेंगे तो स्विच ऑन हो जाएगा। यहाँ पर आप मशीन को स्टार्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आप मशीन को स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मशीन स्टार्ट रहेगा। चौक लीवर को इससे नीचे करेंगे तीसरे नंबर पर। ये देखिए यहाँ पर चौक लीवर को आप करेंगे तो मशीन चौक में हो जाएगा। ये हाफ चौक है, इसके नीचे में फुल चौक है जैसा कि आप देख सकते हैं। चौक लीवर को चौथे नंबर पर करेंगे तो मशीन फुल चौक में हो जाएगा। मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो फुल चौक पे स्टार्ट कर सकते हैं। मशीन स्टार्ट करके एक्सेलेरेटर ट्रिगर को इस तरह से प्रेस करेंगे तो इंजन रेस हो जाएगा। इंजन का स्पीड बढ़ जाएगा, चैन रफ्तार में घूमने लगेगा। दोनों को साथ में प्रेस करना है इस तरह से। आइए अब हम ब्रेक वैन के बारे में जानते हैं। ब्रेक वैन किस तरह से काम करता है। ये देखिए ब्रेक वैन को ओपन करना चाहते हैं तो आप इस तरह से ब्रेक वैन को ओपन कर सकते हैं। ब्रेक वैन को अगर आप इस तरह से क्लोज कीजिएगा तो चैन लॉक हो जाएगा। दोस्तों किसी भी चैनसो मशीन को स्टार्ट करने से पहले फ्यूल टैंक में फ्यूल चेक कर लीजिए। पेट्रोल टैंक का कैप खोलकर हम पेट्रोल चेक कर लेंगे। पेट्रोल होना चाहिए पेट्रोल टैंक में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पेट्रोल भरा हुआ है पेट्रोल टैंक में। चलिए अब हम मशीन को स्टार्ट करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है मशीन में। चौक लीवर को हम चौथे नंबर पर कर देंगे। अभी हमारा मशीन फुल चौक में है। फुल चौक में स्टार्ट नहीं हो रहा है तो हम हाफ चौक में स्टार्ट करेंगे। तो जैसा कि आपने देखा मशीन बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। क्या आपके पास भी स्टील का चैनसो मशीन है और स्टार्ट नहीं हो रहा है? तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, बहुत ही डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूं। टॉप कवर को खोलने के लिए हमें स्क्रू ड्राइवर से नट को घुमाना पड़ता है। टॉप कवर नीचे में ओपन हो जाएगा और ऊपर में क्लोज हो जाएगा। स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से नट को घुमाएंगे तो टॉप कवर खुल जाएगा। अभी ओपन हो गया है। चलिए मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं। चौक लीवर को हम चौथे नंबर पर रखेंगे और टॉप कवर को इस तरह से आराम से निकालेंगे। ये देखिए टॉप कवर खुल चुका है। चौक लीवर नीचे की तरफ रहेगा तभी आपका टॉप कवर बाहर आएगा, इसलिए आप चौक लीवर को नीचे करके टॉप कवर आराम से निकालें। यह है दोस्तों एयर फिल्टर। एयर फिल्टर को आप इस तरह से बाहर निकालिए आराम से। ये देखिए एयर फिल्टर में बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है। इसे हम पेट्रोल से क्लीन करके लगाएंगे। एयर फिल्टर में डस्ट लगा हुआ है तो एयर फिल्टर को पेट्रोल से वॉश कर दीजिए। स्पार्क प्लग को खोलने के लिए आपको स्पार्क प्लग का कैप इस तरह से बाहर निकालना होगा। स्पार्क प्लग कैप को आप इस तरह से निकाल दीजिए। उसके बाद आप स्पार्क प्लग को आसानी से खोल सकते हैं। प्लग रेंच लेकर आप इस तरह से स्पार्क प्लग को खोल दीजिए। स्पार्क प्लग को खोलने के बाद स्पार्क प्लग में हम करंट चेक करेंगे। चलिए मैं आपको स्पार्क प्लग दिखाता हूँ। ये देखिए यह है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग में बहुत ही ज़्यादा कार्बन लगा हुआ है। इसे हम अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। चलिए अब मैं आपको स्पार्क प्लग में करंट चेक करके दिखाता हूँ। स्पार्क प्लग को प्लग कैप में आप इस तरह से लगा दीजिए। स्विच ऑन होना चाहिए। स्पार्क प्लग को प्लग कैप में लगाने के बाद प्लग को आप इस तरह से सिलेंडर में रख दीजिए। स्विच को ऑन कर लेते हैं। स्विच ऑन होना चाहिए। चलिए अब हम चेक करते हैं स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। रिकॉइल स्टार्टर खींचकर हम करंट चेक करेंगे। जैसा कि देखा आपने स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। तो चलिए हम स्पार्क प्लग को प्लग कैप से निकाल देते हैं बाहर। दोस्तों आपके पास किस कंपनी का चैनसो मशीन है, किसी भी कंपनी का चैनसो मशीन है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट कीजिए। कमेंट बॉक्स में मैं उसका आंसर दूंगा। दोस्तों ब्रेक वैन, गाइड बार और चैन यह सभी को हम खोलेंगे। ये सभी को खोलने के बाद हम कार्बोरेटर को खोलकर बाहर निकालेंगे और रिंग पिस्टन चेक करेंगे। ब्रेक वैन को बाहर निकालने के लिए हमें 17 नंबर का नट खोलना पड़ता है। ब्रेक वैन में लगा हुआ 17 नंबर का नट बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं।
नट खोलने के लिए आप 17 नंबर का प्लग रेंज का इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके पास रिंग रेंज है तो रिंग रेंज से भी खोल सकते हैं। 17 नंबर का गोटी और हैंडल लेकर आप बहुत ही आसानी से नट को खोल सकते हैं। ब्रेक वैन को खोलने के बाद चैन को इस तरह से निकाल दीजिए। इसके बाद आपको गाइड बार भी निकालना है। गाइड बार को आप इस तरह से चैन से अलग कर लीजिए। किसान मशीन चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, जब मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर यह सभी खराब होता है तो मशीन स्टार्ट नहीं होता है। रिंग, पिस्टन और सिलेंडर यह सभी को चेक करने के लिए हमें कार्बोरेटर को बाहर निकालना होगा। कार्बोरेटर को खोलने के लिए हमें 8 नंबर का टी रेंच चाहिए। टी रेंच लेकर आप 8 नंबर नट को इस तरह से खोल दीजिए। ये 8 नंबर का नट है। 8 नंबर का टी रेंच लेकर आप बहुत ही आसानी से नट को खोल सकते हैं। 2 नट आपको खोलना है। एक नट हमने खोल दिया है, एक और नट आप इस तरह से खोल दीजिए 8 नंबर का टी रेंच लेकर। दोस्तों, हमारी YouTube चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही जरूरी है। चलिए अब हम वायर को निकालेंगे। ये देखिए, स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इस तरह से वायर को निकाल सकते हैं। वायर को हम स्क्रू ड्राइवर और प्लास लेकर इस तरह से बाहर निकालेंगे। वायर को हमने निकाल दिया है। अब मैं निकालूंगा चौक लीवर। चौक लीवर और एक्सीलेटर रड, यह दोनों को खोलकर बाहर निकालेंगे। देखिए, चौक लीवर को आप इस तरह से बाहर खींचिएगा, बाहर निकालिएगा तो ये नहीं निकलेगा। इसके लिए आपको एक रड को निकालना होगा। इस रड को आप इस तरह से निकाल सकते हैं। ये देखिए, मैं किस तरह से अभी आपको रड निकाल कर दिखाऊंगा। इस तरह से आप रड को पहले निकाल दीजिए, इसके बाद आप चौक लीवर को आराम से निकालिए। दोस्तों, ध्यान से देखिए मैं किस तरह से रड को निकाला हूँ। इसी तरह से आपको रड निकालना है और फिट करना है। चलिए अब मैं आपको चौक लीवर निकाल कर दिखाऊंगा। चौक लीवर देखिए किस तरह से निकालना है। दोस्तों, अगर आप कोई सवाल मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। चौक लीवर को निकालना बहुत ही आसान है। देखिए, मैं चौक लीवर को किस तरह से निकालूंगा। इस तरह से आप चौक लीवर को पकड़िए और प्लास लेकर इसे चौक लीवर को बाहर से इस तरह से ठोकिएगा तो ये देखिए चौक लीवर बाहर आ जाएगा। चौक लीवर को आप हाथों से इस तरह से निकाल दीजिए। ये देखिए, बहुत ही आसान है चौक लीवर को निकालना। चौक लीवर बाहर आ चुका है। दोस्तों, यह चैन सो मशीन का स्पेयर पार्ट्स खरीदना चाहते हैं आप तो अभी ऑर्डर कीजिए। मैं आपको कुरियर द्वारा आपके घर पे भेज सकता हूं स्पेयर पार्ट्स। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। कार्बोरेटर में लगा हुआ एक्सीलेटर रड को हम निकालेंगे बाहर। एक्सीलेटर रड इस तरह से बाहर नहीं आ रहा है। इसके लिए हमें एक्सीलेटर ट्रिगर का जो कैप है उसे खोलना होगा, तब ये एक्सीलेटर रड बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा। इसके लिए आपको 2 बोल्ट खोलना है। स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इस तरह से बोल्ट को खोल सकते हैं। बोल्ट खोलने के बाद आप कैप को इस तरह से बाहर निकाल दीजिए। दोस्तों, यहाँ पर आप ध्यान से देखिए मैं किस तरह से खोल रहा हूँ। जिस तरह से खोलना है उसी तरह से फिट भी करना है। वीडियो में बने रहें दोस्तों, वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा एंड तक देखें। बहुत सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। दोस्तों, क्या अभी तक आपने किसान मशीन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। एक्सीलेटर रड को निकालने से पहले हमें फ्यूल पाइप खोलना होगा। फ्यूल पाइप को आप इस तरह से खोल सकते हैं। स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इस तरह से फ्यूल पाइप को बाहर कर दीजिए। ये देखिए, फ्यूल पाइप में पेट्रोल आ रहा है। फ्यूल पाइप में पेट्रोल आना बहुत ही ज़रूरी है। अगर फ्यूल पाइप में पेट्रोल नहीं आ रहा है तो आप फ्यूल फिल्टर को चेंज करके देखिए। फ्यूल पाइप को भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। कटा हुआ, फटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए। फ्यूल पाइप आपको डैमेज लग रहा है तो आप उसे चेंज कर दीजिए। तो यहाँ पर मैंने कार्बोरेटर को बाहर निकाल दिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगा एक्सीलेटर रड कहाँ पर कैसे लगा हुआ होता है। चलिए, पहले तो मैं एक्सीलेटर रड को बाहर निकाल देता हूँ। ये देखिए, इस तरह से बाहर निकाल सकते हैं। और ये देखिए, एक्सीलेटर रड आपको इस तरह से लगाना है। बहुत ही आसान है दोस्तों एक्सीलेटर रड को फिट करना। जब आप एक्सीलेटर ट्रिगर को प्रेस करते हैं तो कुछ इस तरह से काम करता है कार्बोरेटर। एक्सीलेटर रड को हम कार्बोरेटर से बाहर निकाल देते हैं। इसके बाद मैं कार्बोरेटर आपको दिखाऊंगा। चलिए, कार्बोरेटर को अच्छी तरह से चेक कर लेते हैं। कार्बोरेटर में देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है, तो कार्बोरेटर को हम पेट्रोल से क्लीन करेंगे। पेट्रोल से अच्छी तरह से वॉश करेंगे कार्बोरेटर को। कार्बोरेटर को किस तरह से खोलना है, कैसे वॉश करना है, किस तरह से फिट करना है, यह सभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक कैप लगा हुआ है। इस कैप को आपको इस तरह से लगाना है। ध्यान से देखिए आप।
टॉप में भी एक कवर लगा हुआ है, इसे भी हम निकाल देते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको निकालना है और इस तरह से फिट करना है। ध्यान से देखिए दोस्तों, मैं किस तरह से खोल रहा हूँ। जिस तरह से आप खोलकर बाहर निकाल रहे हैं उसी तरह से आपको फिट करना है। चलिए अब हम चेक करते हैं रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। यहाँ पर दोस्तों ध्यान से देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ पिस्टन। ये देखिए पिस्टन अप डाउन हो रहा है। पिस्टन, रिंग और सिलेंडर यह सभी को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। रिंग, पिस्टन और सिलेंडर ये आपको डैमेज लग रहा है तो आप इसे चेंज कीजिए, तभी आपका मशीन सही चलेगा। रिंग टूटा हुआ है, डैमेज है, पिस्टन में स्क्रैच है, सिलेंडर डैमेज है, तो आप सभी को चेंज कीजिए। दोस्तों जैसा कि अभी आपने देखा रिंग, पिस्टन और सिलेंडर कार्बोरेटर साइड से सही है। अब मैं खोलने वाला हूं साइलेंसर। साइलेंसर खोलकर रिंग, पिस्टन और सिलेंडर सभी को चेक करेंगे। साइलेंसर को खोलने के लिए आपको 2 नट खोलना पड़ता है। यह 8 नंबर का नट है। 8 नंबर का नट 8 नंबर का टी रेंच से बहुत ही आसानी से आप खोल सकते हैं। अगर आपके पास 8 नंबर का टी रेंच नहीं है तो अदर 8 नंबर रेंच से भी आप खोल सकते हैं नट को बहुत ही आसानी से। साइलेंसर को भी अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। साइलेंसर में डस्ट लगा हुआ है तो इस डस्ट को आप अच्छी तरह से क्लीन कर दीजिए। क्लीन करके लगाना है आपको। साइलेंसर में डस्ट लगा हुआ नहीं होना चाहिए। दोस्तों अंदर में एक साइलेंसर गास्केट लगा हुआ है। इस गास्केट को हम इस तरह से बाहर निकाल देंगे। गास्केट बाहर आ गया है तो आप बोल्ट को इस तरह से बाहर निकाल दीजिए। चलिए अब मैं आपको साइलेंसर साइड से भी दिखा देता हूं रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस मशीन का पिस्टन, रिंग और सिलेंडर। फ्लाईव्हील को आप इस तरह से हाथों से घुमाइए। फ्लाईव्हील को हाथों से घुमाएंगे तो ये देखिए पिस्टन जो है वो अप डाउन होता है। तो दोस्तों इस मशीन का पिस्टन देख सकते हैं बिल्कुल सही है। पिस्टन में स्क्रैच नहीं लग रहा है, पिस्टन डैमेज नहीं लग रहा है। पिस्टन, रिंग और सिलेंडर यह बिल्कुल सही दिख रहा है। दोस्तों आपके मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए। रिंग, पिस्टन, सिलेंडर ये डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम होगा।